हेलो, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बताऊंगी कि काढ़ा कैसे बनाते हैं। काढ़ा सर्दी, खांसी, अस्थमा के लिए बहुत मदद होती है, हेल्प करता है। और अस्थमा में जिनको है उनको सांस लेना कभी कभी मुश्किल होता है। उस वक्त ये काढ़ा पीने से बहुत अच्छा फील होता है। और ख़ास करके सर्दियों में बहुत मदद होती है। इसके लिए आपको चाहिए अदरक, और अदरक को अच्छी तरह कुचल लेना, पत्थर से ग्रेट भी कर ले सकते हैं। और उसके साथ में अजवाइन, चाहे तो 1 चम्मच 2 चम्मच, आप ज़्यादा भी दाल को बना सकते हैं और ज़्यादा पानी भी दाल को उबाल सकते हैं। थोड़ा मापने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम जितना चाहिए हमें उतना गर्म कर रहे हैं। आप चाहे तो ज़्यादा पानी डालें और ज़्यादा देर तक उबालें अच्छा से रस निकलने के बाद। और आप उसके साथ आप अदरक अजवाइन के साथ आप चाहे तो काली मिर्च भी मिला सकते हैं। और काली मिर्ची, लौंग, ये सारी चीज़ें दाल को, यहाँ सर्दियों में ज़्यादा सर्दी होती है तो हम उसको उबाल को ऐसे ही रस चाय की तरह बना को पीते हैं। तो वो बहुत अपने आप खुद को गर्म भी रखता है। और जिसको अस्थमा का प्रॉब्लम हो तो उसको सांस लेने में आसान भी हो जाता है। इसीलिए हमने काढ़ा बनाई है। आपको अच्छा लगे तो आप भी बनाएं, आप भी पिए। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।